गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण मानक स्वागत करछि मुजित तो फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना नियुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण यह खबर भिडियो रही महामारी में केते आक्रांत केउ जिलूर केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह भिडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन भिडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन क्लिक कर पाखे घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लाटेस्ट अपडेट हेल्पफुल भिडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ भिडियो आणु आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथम नंबर 1 जनवरी 17 तारिख देशव्यापी आरंभ होगा पोलियो प्रतिषेधक कार्यक्रम आसंता 17 तारिख देशव्यापी पोलियो प्रतिषेधक कार्यक्रम आरंभ होगा बोली स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन कहते तेज स्वास्थ्य मंत्री 2 दिन तमिलनाडु गस्त जाइछन्ति एवं चेन्नई में महामारी टीकाकरण पर प्रस्तुति अभ्यास समीक्षा कार्य करने पर से सांबादिक मानक यह कहते एवं स्वास्थ्य मंत्री राजीव गांधी सरकारी साधारण हस्पिटाल यह समीक्षा कार्य करते तेबे मंत्री कहते भारत को जेपरी भावे पोलियोर मूलोत्पाटन से भावे महामारी मूलोत्पाटन कर चलित मासरे 3 दिन पोलियो प्रतिषेधक अभियान कार्यकारी एवं स्वास्थ्य मंत्री चेन्नई और कांचीपुरम विभिन्न भाग में प्रतिषेधक टीकाकरण केन्द्रगुड़िक ग्रस्त करछन्ति। नंबर 2 राज्य में माड़ी आसुची घन कुहुड़ी राज्य को माड़ी आसुची घन कुहुड़ी तेज आसंता 2 दिन राज्य में केतेक जिले घन कुहुड़ी देखादेव तेज ए सतर्क सूचना जारी कर एसआरसी तेज आज जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा कटक जाजपुर भद्रक जिले घन कुहुड़ी देखादेव सेपरी 10 तारिख में जगतसिंहपुर भद्रक कटक केन्द्रापड़ा जिले में घन कुहुड़ी देखादेव तेज यह समय मध्य पुलिस और परिवहन अधिकारी आवश्यक पदक्षेप ने परामर्श देते एसआरसी एवं राज्य में घन कुहुड़ी देखादेले अधिक समय राजपथ में दुर्घटना घटार संभावना रही यह समय चालक मैंने सतर्कता अवलंबन कर गाड़ी चलवा दरकार नहेले जेकोसी समय दुर्घटना घटी धनजीवन हानि होबार संभावना रही। नंबर 3 11 तारिख खोल समस्त विश्वविद्यालय ह्रास पाउथबा महामारी संक्रमण परिस्थिति को विचार कर सरकार राज्यर समस्त वैषयिक विश्वविद्यालय इंजीनियरिंग एवं वृत्तिगत महाविश्वविद्यालय एवं डिप्लोमा पोस्ट डिप्लोमा प्रतिष्ठान गुड़िक जनवरी 11 तारिख खोलने को निष्पत्ति नहीं तेबे दक्षता विकास एवं वैषयिक शिक्षा विकास प्रशासन अधीन यही सब प्रतिष्ठान गुड़िक सोमवार ठारू 11 जनवरी पीजी यूजी एवं डिप्लोमा करुवा शेष वर्ष शिक्षार्थी क्लासरूम रे शिक्षादान आरंभ कर। नंबर 4 आसिला एबेबे रेल यात्री बहुत बड़ खुशी खबर महामारी जारी होता लॉकडाउन समय रेल काउंटर पूर्व बुक होता टिकेट बातिल करने यात्री को सेमान टंका फेरस्त पाइबा रेल विभाग समय बढ़ाई तेबे रेलवे देथिबा सूचना अनुसार पीआरएस काउंटर रे टिकेट बातिल करने एवं कौन काउंटर फेरस्त पाइबा समय सीमा 6 मास 9 मास को वृद्धि करा जायछि तेबे भारतीय रेल विभाग सूचना अनुसार से लोकों को रिफंड मिलिबा जे माने मार्च 21 2020 रो जुलाई 31 2020 मध्य यात्रा पाई टिकेट बुकिंग करथिले एवं जदि आपण 30 जुलाई पाई ट्रेन टिकेट बुकिंग करथिबे तेबे आपण एथिरे एप्रिल सुधा बातिल कर रिफंड पाई पारिबे। नंबर 5 पीएफ सिस्टम रे हेबा बड़ धरनर परिवर्तन जेतिके कटिब टंका सेतिके ही मिलिबा पेंशन घरोई क्षेत्र में काम करुवा लोकों गुरुत्वपूर्ण खबर जार सीधासलख प्रभाव पड़ो तांको पॉकेट उपरे तेबे श्रम मंत्रालय शीर्ष अधिकारी संसदीय समिति को परामर्श दे कहते ईपीएफओ भली पेंशन फंड को व्यवहारिक करने वर्तमान व्यवस्था को शेष करने जाओ एवं से डेफिनेट बेनिफिट तुलन में डेफिनेट कंट्रीब्यूशन व्यवस्था ग्रहण करने उपरे जोर देते जहाँकि पीएफ मेम्बर को तांकर अंशधन अर्थात कंट्रीब्यूशन अनुसार सुविधा मिलिबो एवं सूत्र मिलता खबर अनुसार अधिकारी माने गुरुवार दिन संसदीय समिति को कहते ईपीएफओ पाखरे 23 लाख रु अधिक पेंशन भोगी अछंती जहां प्रति मास 1000 टंका लेखाएं पेंशन मिली थाए। नंबर 6 विश्ववासी आसिला खुशी खबर महामारी नुआ स्ट्रेन विरोध में फाइजर टीका प्रभावशाली ब्रिटेन एवं दक्षिण आफ्रिका देखा देउथबा नुआ स्ट्रेन विरोध में एक आश्वस्तिकर खबर सामना को आसी तेबे अमेरिकार औषध निर्माता द्वारा करा एक अध्ययन अनुଯାयी फाइजर टीका एवं बायोएनटेक टीका यह विरोध में प्रभावशाली बोली जना पड़ी तेबे फाइजर एवं टेस्टाड मेडिकल शाखार वैज्ञानिक मानक द्वारा करा अध्ययन अनुଯାयी महामारी टीका यह नुआ स्ट्रेन दूर कर
प्रभावशाली अटे बोली सेमाने कहते एवं टीका दिया लोकमानଙ୍କଠୁ नियाଯାଇଥିବା नमूना उपरे यही अध्ययन करा एवं विश्ववासी उपरे यह एक उत्साहजनक खबर बोली वैज्ञानिक मैंने आशा व्यक्त करछन्ते। नंबर 7 आसिला बर्ड फ्लू रोग को नहीं बहुत बड़ खबर। राज्य में बर्ड फ्लू संक्रमण संभावना थिबारो मत्स्य और प्राणी संपद विभाग सतर्क रहिबा को निर्देश जारी करिथिबा बोली आज खोर्धा जिलार 120 कुकुड़ा मरी जाइथिबा रिपोर्ट मिली। तेबे यही कथा सामने को आसिबा परे विभाग पक्षर स्वतंत्र पर्यवेक्षक दल पठाई संपृक्त कुकुड़ा फार्म को विशोधन करा जाइछि। तेबे समस्त को भयभीत न होई कुकुड़ा मांस और अंडा को भल भाव में सीझे खाइबाकू अनुरोध कराइछि एवं निज अंचल पक्षी मरिबा परे देखिले तुरंत निकटस्थ प्राणी चिकित्सक किंबा जिला मुख्य चिकित्सालय अधिकारी को जणाइबाकू विभाग अनुरोध करिछि एवं पक्षी मरक विषय सरकार को जणाइबा राज्य स्तर एक स्वतंत्र नियंत्रक कक्ष खोला जाइछि। नंबर 8 आसिला ब्रिटेन फेरंता नुआ नियम। ब्रिटेन और भारत मध्य विमान सेवा आरंभ होइछि। तेबे एभली परिस्थिति महामारी नुआ स्टेरे विपद को विचार कर दिल्ली सरकार एक बड़ निष्पत्ति नहीं। तेबे महामारी नेगेटिव रहिले सुधा 7 दिन पर क्वारंटाइन बाध्यतामूलक बोली घोषणा करछन्ती दिल्ली सरकार एवं दिल्ली सरकार ब्रिटेन महामारी नुआ स्टेन को सुरक्षा देवाई आवश्यक पदक्षेप नहीं एवं ब्रिटेन आसुवा भारतीय पॉजिटिव चिन्हट हेले आइसोलेशन रखाଯିब। सेपरि रिपोर्ट नेगेटिव रहिले सुधा 7 दिन पर क्वारंटाइन रहिबाकू हेबा बोली राज्य सरकार कहते। नंबर 9 आसिला एबे महामारी टीका को नहीं बहुत बड़ खबर। भारत सरकार एबे 2टी महामारी टीकार व्यवहार को अनुमति देथिबा बोली एबे आउ खुशी खबर सामने को आसीछि। तेबे कोवैक्सीन पर खूब शीघ्र भारत बायोटेक नाकरी दिया महामारी टीका नाजाल वैक्सीन परीक्षा आरंभ करियो बोली जଣା पड़िछि एवं यही टीकार प्रथम एवं द्वितीय पर्याय मानव परीक्षण नागपुर में कराजिबो। तेबे भारत बायोटेक डॉक्टर कृष्ण इल्लांक अनुଯାयी नाजाल वैक्सीन प्रस्तुति पई तांको कंपनी वाशिंगटन विश्वविद्यालय सहित हाथ मिलेछि एवं लोकों को यही टीका नाकरी दिया टीकार 2टी बदल में केवल गोटे डोज दियाइबो एवं अनुसंधान जଣା पड़िछि जे यही इंजेक्शन जरिए दिया टीकार यह एक बहुत भल विकल्प बोली कहुछि। नंबर 10 आसिला घरे स्कूल फी छाड़ को नहीं बहुत बड़ खबर। घरे स्कूल फी ह्रास मामला नहीं हाईकोर्ट आज गुरुत्वपूर्ण राय देछन्ती। तेबे कमिटी रिपोर्ट आधार में निष्पत्ति ग्रहण करने को निर्देश दियाइछि। तेबे कोर्ट को निर्देश में गठित कमिटी यार निष्पत्ति नेब एवं तेबे कमिटी रिपोर्ट पर जदि किछि आपत्ति थिबो तेबे सानिडेट दाखल करने को कोर्ट निष्पत्ति नहीं। नंबर 11 ब्राह्मण मानक विवाह कले मिलिबो 3 लाख टंका। ब्राह्मण मानक पई आसिला बड़ घोषणा। तेबे गरीब ब्राह्मण को विवाह कले मिलिबो टंका एवं 25,000 3 लाख टंका पर्यंत यह सहायता मिलिबो एवं यही टंका देबे राज्य सरकार जहाँकि सेमानक पई बहुत बड़ खुशी खबर एवं एमिति घोषणा करछन्ती कर्णाटक सरकार। तेबे कर्णाटक सरकार अधीन में काम करता ब्राह्मण विकास बोर्ड एमिति अरुंधती और मैत्री नाम 2टी योजना कार्यकारी करने को घोषणा करछन्ती एवं अरुंधती योजना अनुसार प्रति ब्राह्मण युवती विवाह समय तांको परिवार को बोर्ड पक्षर 25,000 टंकार आर्थिक सहायता प्रदान कराइबो एवं किंतु मैत्रिक योजना अनुसार जदि जड़े युवती निज समुदायर पुरोहित किंबा मंदिर पुजारी को विवाह करते ताहेले तांको 3 लाख टंका पर्यंत आर्थिक सहायता मिल पारिबो। नंबर 12 स्वतंत्र अभियान 27,000 शिशु को 7 दिन में खोजिबो ओडिशा पुलिस। राज्य में शिशु निखोज मामला चिंता बढ़ी। एबे निखोज होइतिबा शिशु को खोजिबो ओडिशा पुलिस एवं आसंता 18 तारिख रु 25 तारिख पर्यंत यही स्वतंत्र अभियान आरंभ कराइबो एवं यह स्वतंत्र ड्राइव रे निखोज शिशु को उद्धार करा जाई परिवार लोकों को जिम्मा दियाइबो एवं 27,000 शिशु को 7 दिन में खोजिबो ओडिशा पुलिस। तेबे एथिपे डीजी अभय गतकाली अपराह्न रे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग रे राज्यर शिशु निखोज मामला उपर आलोचना करथिले एवं समस्त जिलार एसपी कटक और राउरकेलार रेलवे एसपी कटक डीएसपी एवं भुवनेश्वर डीसीपी समेत समस्त रेंज आईजी एवं डीआईजी को नहीं होइतिबा एक गुरुत्वपूर्ण बैठक बसितिला एवं एतिरे शिशु निखोज एवं सेमान को खोजिबा संपर्क में आलोचना करा जायतिला। नंबर 13 लगातार 2 दिन में आहुरी कमिला सुना और रूपार दाम। लगातार किछि दिन धरी सुना दर वृद्धि पाइबारे लागिथिला। एबे भारतीय बजार में सुना और रूपार दाम ह्रास पाइबारे लागिछि। तेबे लगातार 3 दिन पर 2 थर पर सुना और रूपार दाम ह्रास पाइछि एवं एमसीएक्स रे सुनार मूल्य 0.25% ह्रास पाई 50,775 टंका प्रति 10 ग्राम को रही। तेबे मंगलवार दिन प्रति 10 ग्राम को 1,200 टंका ह्रास पाइबा परे 0.85% वृद्धि घटिला। तेबे यह दृष्टि रखी नुआदिल्ली में आज 22 कैरेट सोनार मूल्य 49,650 टंका प्रति 10 ग्राम को रही जणाଯାଇଛି एवं चेन्नई में 48,050 टंका, मुंबई में
50,050 ଟଙ୍କା ଏବଂ ରାଜଧାନୀ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଏବେ 714 ଟଙ୍କାର ହ୍ରାସ ପାଇ 50,335 ଟଙ୍କା ପ୍ରତି 10 ଗ୍ରାମକୁ ରହିଛି। ନମ୍ବର 14 ପେଟ୍ରୋଲ ଓ ଡିଜେଲ ଏବେ କିଣିଲେ ମିଳିବ ରିୱାର୍ଡସ୍ ପଏଣ୍ଟ। ପେଟ୍ରୋଲ ଡିଜେଲ ମୂଲ୍ୟ ଦିନକୁ ଦିନ ବଢ଼ୁଥିବା ବେଳେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏକ ବୋଝ ଉପରେ ନଳିତା ବିଡ଼ା ପରି ହୋଇଛି। ତେବେ ଅଧିକାଂଶ ଲୋକ ପାଖ ବାଟକୁ ଏବେ ଗାଡ଼ି ବଦଳରେ ଚାଲି ଯିବାକୁ ବାଧ୍ୟ ହେଉଛନ୍ତି। ତେବେ ଏହି ସମୟ ଯଦି ତେଲ ଦାମ କିଛି ଟଙ୍କା ରିହାତି ମିଳିଥାଏ ତେବେ କାହାକୁ ବା ଖୁସି ନ ଲାଗେ। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗ୍ରାହକଙ୍କ ସମସ୍ୟାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ଭାରତୀୟ ଷ୍ଟେଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ଇଣ୍ଡିଆନ ଅଏଲ କର୍ପୋରେସନ ସହ ମିଶି ଏକ କ୍ରୋ ବ୍ରାଣ୍ଡେଡ୍ ଡେବିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଛି, ଯାହାକି ଦେଶର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଇଣ୍ଡିଆନ ଅଏଲ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପରେ ଏହି କାର୍ଡ଼ ଲାଭ ମିଳିପାରିବ। ଏବଂ ଯଦି ଆପଣ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଥର 200 ଟଙ୍କାର ତେଲ କିଣିବେ ତାହା ଆପଣଙ୍କୁ 6 ଗୁଣା ଅଧିକ ରିୱାର୍ଡସ୍ ପଏଣ୍ଟ ମିଳିବ। ନମ୍ବର 15 କ୍ରିକେଟ ଇତିହାସର ପ୍ରଥମ ଘଟଣା। ବିଶ୍ୱ କ୍ରିକେଟ ଇତିହାସରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ଏକ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଘଟଣା। ତେବେ 144 ବର୍ଷର ଟେଷ୍ଟ କ୍ରିକେଟ ଇତିହାସରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ପୁରୁଷ କ୍ରିକେଟ ମ୍ୟାଚରେ ଜଣେ ମହିଳା ଆମ୍ପାୟାର ଦାୟିତ୍ୱ ତୁଲାଇଛନ୍ତି। ତେବେ ଗୁରୁବାରଠାରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିବା ଭାରତ ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ଟେଷ୍ଟ ମ୍ୟାଚରେ ଚତୁର୍ଥ ଅମ୍ପାୟାର ଭାବେ ଦାୟିତ୍ୱ ନିର୍ବାହ କରୁଛନ୍ତି ନ୍ୟୁ ସାଉଥ ୱେଲ୍ସର 32 ବର୍ଷ ବୟସ୍କା ପୋଲୋସାକ୍। ତେବେ ଭାରତ ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ମଧ୍ୟରେ 4ଟି ମ୍ୟାଚ୍ ବିଶିଷ୍ଟ ବର୍ଡର ଗାଭାସ୍କର ଟ୍ରଫିର ତୃତୀୟ ଟେଷ୍ଟ ମ୍ୟାଚ୍ ସିଡନୀଠାରେ ଗୁରୁବାର ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ଏବଂ ଏହି ମ୍ୟାଚରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ପୋଲୋସାକ୍ ଚତୁର୍ଥ ଅମ୍ପାୟାର ଭାବେ ଦାୟିତ୍ୱ ତୁଲାଇ ନୂଆ ଇତିହାସ ସୃଷ୍ଟି କରିଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 16 ଅଜଣା ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କ ନୂଆବର୍ଷ ଭେଟି ଗ୍ରାମବାସୀଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ଆସିଲା ହଜାର ହଜାର ଟଙ୍କା। ନୂଆବର୍ଷରେ ଆପଣାର ମଣିଷମାନେ ଉପହାର ଦେଇଥାନ୍ତି, କିଏ ଚକୋଲେଟ୍, କିଏ କେକ୍, କିଏ ଫୁଲତୋଡ଼ା। ତେବେ ଉପହାରଟି ପାଇଲେ କାହାକୁ ବି ଖୁସି ନ ଲାଗେ। ତେବେ ଶିବରାମପୁରମ୍ ଗାଁରେ ଏକ ନୂଆବର୍ଷ ଉପହାର ପାଇଁ ବେଶ୍ ଖୁସି, କିନ୍ତୁ ଦୁଃଖ ଏତିକି ଯେ ଉପହାର ଦେଇଥିବା ଲୋକଙ୍କୁ ସେମାନେ ଧନ୍ୟବାଦ ଟିକେ ବି ଦେଇପାରୁନାହାନ୍ତି, କାରଣ ଏହି ଦାତା କିଏ ସେମାନେ ଜାଣିପାରିନାହାନ୍ତି। ତେବେ ଡିସେମ୍ବର 29 ତାରିଖ ଗ୍ରାମର ପ୍ରାୟ 200 ଜଣ ଲୋକଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟରେ ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିଲା ଏବଂ 1000 ବା 2000 ଟଙ୍କା ନୁହେଁ, କାହା ଆକାଉଣ୍ଟରେ 13,000 ଟଙ୍କା ତ କାହା ଆକାଉଣ୍ଟରେ 15,000 ଟଙ୍କା। ତେବେ ଜାନୁଆରୀ 1 ତାରିଖ ଯେତେବେଳେ କିଛି ଗ୍ରାମବାସୀ ଏଟିଏମ୍ରୁ ଟଙ୍କା ଉଠିବାକୁ ଗଲେ ତାହା ଜାଣିବାକୁ ପାଇଲେ ଏବଂ ଏହାପରେ ଜଣକ ପରେ ଜଣକ ଗଲେ ଏବଂ ପ୍ରାୟ 200 ଗ୍ରାମବାସୀଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟରେ ପଡ଼ିଥିଲା ଟଙ୍କା। ନମ୍ବର 17 ଆସିଲା ପୁଣି ପରୀ ହତ୍ୟାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ପରୀ ମୃତ୍ୟୁ ମାମଲାରେ ତଦନ୍ତକାରୀ ଟିମ୍କୁ ବଡ଼ ଝଟକା ଲାଗିଛି। ତେବେ ଅଭିଯୁକ୍ତ ନାର୍କୋ ଟେଷ୍ଟ ପାଇଁ ରାଜି ହୋଇନାହିଁ। ତେବେ ନାବାଳକର ସହମତି ନ ମିଳିବାରୁ ନୟାଗଡ଼ ଜୁଭେନାଇଲ ଜଷ୍ଟିସ୍ ବୋବଡେ ନାର୍କୋ ଟେଷ୍ଟ ପାଇଁ ଅନୁମତି ଦେଇନାହାନ୍ତି। ତେବେ ଗତ 5 ତାରିଖରେ ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କ ନାର୍କୋ ଆନାଲିସିସ୍ ଟେଷ୍ଟ ପାଇଁ ଏନ୍ଆର୍ଟି ଆବେଦନ କରିଥିଲା। ତେବେ ଆଜି ଜଷ୍ଟିସ୍ ବୋବଡେ ପରୀ ମୃତ୍ୟୁ ମାମଲାର ମୁଖ୍ୟ ଅଭିଯୁକ୍ତ ନାବାଳକକୁ ଅନୁଗୁଳ ବାଳ ସୁଧାର ଗୃହକୁ ଆଣି ନୟାଗଡ଼ ପୁଲିସ ହାଜର କରିଥିଲା। ଏହାପରେ ବୋର୍ଡ ପକ୍ଷରୁ ନାବାଳକ ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କୁ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗି ସହମତି ଦେବାକୁ ପଚରା ଯାଇଥିଲା, ମାତ୍ର ଅଭିଯୁକ୍ତ ଲିଖିତ ଭାବେ ତାଙ୍କର ଅସହମତି ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲେ ଏବଂ ସୂଚନାଯୋଗ୍ୟ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ଗାଇଡଲାଇନ୍ ଅନୁସାରେ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର ସହମତି ବିନା ତାଙ୍କର ନାର୍କୋ ଆନାଲିସିସ୍ ଟେଷ୍ଟ କରାଯାଇ ପାରିବ ନାହିଁ। ନମ୍ବର 18 ଆସିଲା ପୁଣି କୃଷକଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଗତକାଲି ସରକାର ଓ କୃଷକ ସଂଗଠନ ମଧ୍ୟରେ ଦିଲ୍ଲୀର ବିଜ୍ଞାନ ଭବନରେ 8ମ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ବୈଠକ ହୋଇଥିଲା। ତେବେ ନୂତନ କୃଷି ଆଇନ ଏବଂ ଏମ୍ଏସ୍ପିକୁ ନେଇ 8ମ ଥର ପାଇଁ ଆଲୋଚନା ହୋଇଥିଲେ ମଧ୍ୟ କୌଣସି ସମାଧାନ ବାଟ ବାହାରି ପାରିନାହିଁ। ତେବେ ଗତକାଲି ବୈଠକରେ ମଧ୍ୟ ନିଜ ନିଜ ଜିଦ୍ରେ ଅଟଳ ରହିଛନ୍ତି ସରକାର ଓ କୃଷକ ସଂଗଠନ। ତେବେ ବୈଠକ ଆରମ୍ଭରୁ ହିଁ ନିଜର ପୂର୍ବ ଦାବିକୁ ଦୋହରାଇଥିଲେ କୃଷକ ସଂଗଠନ ଏବଂ ସଂଶୋଧନ ନୁହେଁ ନୂତନ କୃଷି ଆଇନକୁ ପ୍ରତ୍ୟାହାର କରାଯାଉ ବୋଲି କୃଷକ ସଂଗଠନ ଦାବି କରିଥିଲେ। ହେଲେ ପୂର୍ବ ଭଳି କୃଷକଙ୍କ ଏହି ପ୍ରସ୍ତାବକୁ ରାଜି ହୋଇନଥିଲା ସରକାର। ଏବେ ଜାନୁଆରୀ 15ରେ ଆଗାମୀ ବୈଠକ ହେବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ନମ୍ବର 19 ଆସିଲା ଏବେ ପିଏମ୍କିସାନ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଏବେ ଆସିଲା ପିଏମ୍କିସାନ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ଗୋଟି ବେଶ୍ ହେଲ୍ପ ରହିବ। ତେବେ ଆମର ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଅନେକ ଭାଇମାନେ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ କି ଭାଇ ଆମକୁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ସପ୍ତମ କିସ୍ତି ହିସାବରେ ଟଙ୍କା ମିଳିନି, ଆମେ କ'ଣ କରିବୁ ବୋଲି ସେମାନେ ଆମକୁ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ। ତେବେ ଯେଉଁମାନେ ଏବେ ବି ସପ୍ତମ କିସ୍ତି ହିସାବରେ ଟଙ୍କା ପାଇନାହାନ୍ତି ତେବେ ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟକୁ କରପ୍ସନ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ, କାହିଁକିନା ଏଥିରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଭୁଲ ଥିବ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଥିରେ ଟଙ୍କା ଏହି ସପ୍ତମ କିସ୍ତି ହିସାବରେ ଟଙ୍କା ମିଳିପାରିବ ନାହିଁ। ତେଣୁକରି ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟକୁ କରପ୍ସନ୍ ଶୀଘ୍ର କରିନିଅନ୍ତୁ। ଏବଂ ଆଉ ମଧ୍ୟ ଯଦି ଯେଉଁ ହିତାଧିକାରୀମାନଙ୍କର ଯଦି ଏବେ ଫେନାଟିଟସ୍ କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟ ଯଦି ଚେକ୍ କଲେ ଯଦି ଏଫ୍ଟିଓ ଜେନେରେଟ୍ କନଫର୍ମେସନ୍ ପେଣ୍ଡିଂ ଯଦି ଶୋ କରୁଛି ଆପଣମାନେ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, କାହିଁକିନା ଏଥିରେ ଆପଣଙ୍କୁ 10ରୁ 15 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏହି ସପ୍ତମ କିସ୍ତି ହିସାବରେ 2000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ଏବଂ ଆଉ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଏବେ ମଧ୍ୟ ଯଦି ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଭେଲ୍ ପେଣ୍ଡିଂ ଶୋ କରୁଛି କିମ୍ବା ଆଉ କୌଣସି ଶୋ କରୁଛି ଆପଣ ଆପଣଙ୍କ ନିକଟସ୍ଥ ବ୍ଲକ ଯେ ବିଏନ୍ଓ ଅଫିସରକୁ ସାକ୍ଷାତ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତେବେ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଏଥିରେ ସମାଧାନ ବାଟ ଫିଟିବ।